अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे। व्यूअर्स, आज मैं आपके साथ चॉकलेट केक की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। जी तो चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। व्यूअर्स, इधर हमने हाफ कप मैदा का ले लिया और इसमें 1 टीस्पून कोको पाउडर का ऐड करेंगे और इसको छानने की मदद से छान लेंगे। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। Now we have to need 4 eggs. व्यूअर्स, हम एग वाइट को अलग कर लेंगे और एग की जो यॉक है उसको हम अलग कर लेंगे। याद रहे कि एग वाइट में यॉक को मिक्स नहीं करना और यॉक में हमें एग वाइट को मिक्स नहीं करना। हमें बहुत ही ध्यान से इसको सेपरेट करना होगा। उसके बाद हमें जो एग वाइट है उसको अलग से बीट करना है और जो यॉक है उसको अलग से बीट करना है। Now we beat our egg white, mix it very properly. And here we use grinded 1 cup sugar and 2 tablespoons vanilla essence. And now we beat again. व्यूअर्स, हमें जो हमारा ये एग वाइट है इसको तब तक बीट करना है जब तक ये फोमी फॉर्म में ना आ जाए। आप इसको जितना बीट करेंगे हमारा केक उतना ही सॉफ्ट बनेगा। जी व्यूअर्स, हम इसको अच्छे से बीट कर लेंगे और इसको भी रख देंगे। हमारा ऑलमोस्ट ये बीट हो चुका है। जी आप देख सकते हैं कि हमारा जो एग वाइट है कितना फोमी टाइप हो गया है। आपको भी इसी फॉर्म में लाना है। अब मैं जो हमारे पास यॉक थी हमने उसको बीट कर लेना है। हमारी जो यॉक है वो भी ऑलमोस्ट बीट हो चुकी है। अब हम एग वाइट में जो हमारी यॉक है इसको भी मिक्स कर लेंगे। और हम इसे अगेन 2 से 3 मिनट के लिए बीट करेंगे। जब हमने यॉक को ऐड कर लेना है तो हमने इसको ज़्यादा देर तक बीट नहीं करना। व्यूअर्स, आप देख सकते हैं कि हमारे जो अमेज़ा है वो कितना फोमी टाइप हो गया है। Now we have to use cocoa powder and flour. हम इसको स्पून के साथ मिक्स कर लेंगे। बीट ऑलरेडी हो चुका है। अब जस्ट हमने इसमें जो फ्लोर है उसको मिक्स करना है। इसको हम स्पून के साथ ही मिक्स कर लेंगे। बीटर की कोई इतनी ज़रूरत नहीं है। अब माय डियर स्वीट व्यूअर्स, केक बनाने के लिए हमें ज़्यादातर बीटिंग की और ज़्यादातर स्पून को और मिक्सिंग की ज़रूरत होती है। हम जितना अपनी अमेज़ा
को बीट करेंगे और जितना हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे उतना ही हमारा अमेज़ा अच्छा बनेगा, उतना ही हमारा अमेज़ा सॉफ्ट बनेगा। और जब हमारा अमेज़ा ही सॉफ्ट बनेगा तो हमारा केक भी लाजवाब बनेगा। तो हम इसको मुसलसल मिक्स करते रहेंगे जब तक ये अच्छे से मिक्स नहीं हो जाएगा। ओके व्यूअर्स, अब हम एक पैन में घी या ऑयल कुछ भी यूज़ करके जो हमारा पैन है उसको ऑयलिंग कर लेंगे और जो हमारा अमेज़ा है उसको हम पैन में डाल देंगे। और व्यूअर्स, हमने अपना जो पतीला है उसको ऑलरेडी हमने फ्लेम पे रख दिया था और अब हम जो अपना अमेज़ा है उसको 45 मिनट्स के लिए इसमें रख देंगे। जी व्यूअर्स, ये देखें मैंने ऑलरेडी हीट अप कर लिया था। अब हम इसमें जो हमारा पैन है वो भी फिक्स कर लेंगे और इसको अच्छे से बंद कर देंगे एंड 45 मिनट्स के बाद हम इसको देख लेंगे। दूसरी तरफ हम जो चॉकलेट यूज़ करेंगे टॉपिंग के लिए वो बनाने जा रहे हैं। तो व्यूअर्स, हमने इधर शुगर लिया 4 स्पून और इसमें हम 4 स्पून ही जो कोको पाउडर है वो यूज़ करेंगे। अगर आप 5 स्पून शुगर के लेंगे तो 5 स्पून ही हम कोको पाउडर के ऐड करेंगे। अब हम इसमें 1 से 2 कप पानी के ऐड कर लेंगे और इसको मिक्स कर लेंगे। पानी को पहले ऐड करके तो मिक्स कर लेंगे ताकि जो गुठलियाँ हैं वो ना बने। फिर हम इसको फ्लेम पे रखेंगे। जी तो व्यूअर्स, हमने जो अपना कोको पाउडर है इसको पानी में अच्छे से मिक्स कर लिया है। जो गुठलियाँ थी वो हमने सारी ठीक कर ली हैं। अब हम इसको लो फ्लेम पे पकाएंगे और इसको चॉकलेट फॉर्म में लेके आएंगे। आपने इसमें कॉन्टिन्यूसली स्पून को हिलाते रहना है। जी ये देखें, हमारी जो चॉकलेट है वो बबल के साथ तैयार होना स्टार्ट हो गई है। हम इसको थोड़ी देर के लिए और पकाएंगे ताकि ये थोड़ी सी मज़ीद थिक हो जाए। ऑलमोस्ट ठंडी होने के बाद ये थिक हो जाएगी, इसीलिए हम इसको अब फ्लेम ऑफ करेंगे और इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। जी तो व्यूअर्स, इधर मैंने 1 पैक क्रीम ली थी, उसको मैंने फ्रीज में रख दिया था कुछ 2 से 3 घंटे के लिए। अब मैं इसमें 4 टेबल स्पून शुगर का ऐड कर रही हूँ और 1 टेबल स्पून जो हमने चॉकलेट रेडी किया है वो भी ऐड कर ली और इसको हम बीट कर लेंगे। व्यूअर्स, ये जो क्रीम है हम इसको टॉपिंग के लिए यूज़ करेंगे, इसलिए इसको अच्छे से थिक कर लेंगे, बीट करेंगे ताकि ये थिक हो जाए। ओके व्यूअर्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं और मेरी रेसिपी को लाइक कर दें। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि मेरी नेक्स्ट आने वाली वीडियोस आप तक पहुंच सकें। तो व्यूअर्स, 45 मिनट्स हो चुके हैं, हम अपने केक को देखते हैं। जी व्यूअर्स, आप देख सकते हैं कि हमारा जो केक है वो कितना अच्छा बन चुका है। इट्स सो सॉफ्ट। अब हम इसको बाहर निकाल लेंगे। सो व्यूअर्स, आप देख सकते हैं कि जो हमारा केक है ये बहुत ही सॉफ्ट है। अब दूसरी तरफ हम शुगर ले लेंगे और इसको पानी में मिक्स कर लेंगे।
व्यूअर्स, हम इधर केक को मिड में से काट लेंगे और इसको 2 पीस में डिवाइड कर लेंगे। एंड जो फर्स्ट पीस है, हम इसके कॉर्नर पे जो हमने मीठा पानी तैयार किया था शुगर ऐड करके, वो इसके कॉर्नर पे डाल देंगे। और जो बाकी थोड़ा सा है वो मिड में भी डाल देंगे। अब जो हमने क्रीम तैयार की थी हम उसको लेप कर लेंगे। नाउ वी यूज आवर चॉकलेट। हमने जो चॉकलेट तैयार की थी हम उसको भी ऐड कर लेंगे। अपनी मर्जी से कम या ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं। यहाँ मैं चॉकलेट चिप बिस्किट यूज़ कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो चॉकलेट चिप्स भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम केक का टॉप पीस इसके ऊपर फिक्स करेंगे और अगेन वही प्रोसेस करेंगे। फर्स्ट हम जो शुगर वाला जो वाटर था हम उसको इसके कॉर्नर साइड पे लगा देंगे। जी तो नाज़रीन, ये जो मीठा पानी है इसके साथ जो आपका केक है ये बहुत ही सॉफ्ट हो जाएगा। और जी अब हम इसमें जो क्रीम है वो लेप कर लेंगे। अब हम क्रीम को साइड्स पे भी यूज करेंगे और केक को कवर कर लेंगे। व्यूअर्स, आप भी हमारी रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। इट्स वेरी इजी एंड बेक विदाउट ओवन एंड सेंड योर फीडबैक। व्यूअर्स, आपने टॉपिंग पे जो अपनी क्रीम है उसको बहुत ही अच्छे से मिक्स करना है कि कहीं से कुछ रह ना जाए। अब जो हमारी चॉकलेट रह गई है हम उस चॉकलेट के साथ डेकोरेशन कर लेंगे। इसकी साइड्स पे हम जो चॉकलेट है उसको पिला देंगे ताकि कुछ वो नीचे की तरफ जाए और कुछ उसके कॉर्नर पे रह जाए। अगर आप चाहें तो आप फुल भी चॉकलेट यूज कर सकते हैं। It's done. अब हम जो बाकी है उधर थोड़ा थोड़ा फैला लेंगे लाइक दिस। Viewers, it's so simple. Now we add biscuit. Now we use chocolate. It's dairy milk. हम चॉकलेट को क्रश करके इसके ऊपर डालेंगे। Viewers, it's look very delicious. You must try my recipe. जी तो व्यूअर्स, टॉपिंग के साथ हमारा जो केक है चॉकलेट केक वो बिल्कुल रेडी है। व्यूअर्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो आपने मेरी रेसिपी को लाइक करना है और मेरे चैनल को
को सब्सक्राइब करना है। एंड अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो इसका क्रेडिट मेरे फ्रेंड को जाएगा जिसका नाम निम्रा है। एंड थैंक यू निम्रा। जी तो हमारा केक रेडी है। जी तो व्यूअर्स इसी के साथ मुझे दें इजाज़त। मिलती हूँ आपको नेक्स्ट बहुत ही स्वीट रेसिपी के साथ। तो तब तक अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा और जाते जाते मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।